राम राम सभी को। तो सिलेबस से थोड़ा अलग है आज, तो गांव पे है थोड़ा पूरा आज, कि बिन मौसम के फूलों से खुशबू नहीं आती, बिन मौसम के फूलों से खुशबू नहीं आती, इन इमारतों की ऊंचाई सजर को छू नहीं पाती, माना चार पैसे अधिक कमाने का कोई जरिया मयस्सर नहीं, मगर हमारे गांव से कभी नफरत की बू नहीं आती। बहुत शुक्रिया। तो मेरी ये कविता है, मतलब गांव से शहर में आके जो महसूस किया है वो है, वो ख्याल है कि जिम्मेदारी का दर्द जब मालूम हुआ तो गांव छोड़ना पड़ा, जिम्मेदारी का दर्द जब मालूम हुआ तो गांव छोड़ना पड़ा, जो बुने थे जागती आंखों से उन सपनों को तोड़ना पड़ा, यहां तक कुछ जरूरतों की महामारी खींच लाई, कुछ बेवसी और कुछ लाचारी खींच लाई, कुछ बेवसी और कुछ लाचारी खींच लाई, हमने अपनी ख्वाहिशों का खुद ही कत्ले आम कर डाला, इन कारखानों में आके खुद को ही नीलाम कर डाला, इन कारखानों में आके खुद को ही नीलाम कर डाला, ऊंची आवाज भी पसंद ना थी आज हम गाली सह लेते हैं, ऊंची आवाज भी पसंद ना थी आज हम गाली सह लेते हैं, रूखी सूखी जैसी जो मिल जाए खाके अलमारी जैसे कमरे में रह लेते हैं, यहाँ दादी दादा जैसा वो प्यार नहीं मिलता, यहाँ दादी दादा जैसा वो प्यार नहीं मिलता, गांव के जैसा भी यहाँ कोई याद नहीं मिलता, कि गांव के जैसा यहाँ कोई याद नहीं मिलता, वफादारी में चाह कर भी किसी से कोई चाहत नहीं मिलती, वफादारी में चाह कर भी किसी से कोई चाहत नहीं मिलती, यहाँ के झमेले में वो परिवार वाली मुस्कुराहट नहीं मिलती, यहाँ के झमेले में वो परिवार वाली मुस्कुराहट नहीं मिलती, नंगे पांव चलने को रेत नहीं मिलता, दूर दूर तक देखने को खेत नहीं मिलता, नंगे पांव चलने को रेत नहीं मिलता, दूर दूर तक देखने को खेत नहीं मिलता, यहाँ पेड़ पर बैठे परिंदों की आवाज़ नहीं, जिंदगी खामोश ही है मगर कोई साज नहीं, जिंदगी खामोश ही है मगर कोई साज नहीं, यहाँ न वो फूल मिलते हैं न वो कलियाँ मिलती है न वो डाली मिलती है, यहाँ न वो फूल मिलते हैं न वो कलियाँ मिलती है न वो डाली मिलती है, न वो दूध मिलता है न वो दही मिलती है, और न माँ के हाथों सजी थाली मिलती है, कि न माँ के हाथों सजी थाली मिलती है, गांव में अम्मा पानी की गागर लेकर खेत खलिहान पर जाती है, मुल्क की सबसे बड़ी बाधा पहले जवान और किसान पर आती है, मुल्क की सबसे बड़ी बाधा पहले जवान और किसान पर आती है, जद्दोजहद में रहकर वो अन्नदाता धरती माँ को सजाता है, जद्दोजहद में रहकर वो अन्नदाता धरती माँ को सजाता है, सर्द रात में तैयार करता है जिस रोटी को खाने में तुम्हें मजा आता है, सर्द रात में तैयार करता है जिस रोटी को खाने में तुम्हें मजा आता है, अपनी मेहनत से कमाई फसल की खुद लगा बोली नहीं पाता, जो बीवी ने कागज पे लिखी थी वो ला गोली नहीं पाता। शुक्रिया। अपनी मेहनत से कमाई फसल की खुद लगा बोली नहीं पाता, कागज पे जो लिखी थी बीवी ने वो ला गोली नहीं पाता, यहाँ सुबह लाड़ों के हाथ की बनाई चाय नहीं मिलती, और पहली रोटी देने के लिए यहाँ गाय नहीं मिलती। बहुत शुक्रिया। कि यहाँ लाड़ों के हाथ की बनाई चाय नहीं मिलती, पहली रोटी देने के लिए यहाँ गाय नहीं मिलती, किसी को राम राम बोलना यहाँ नहीं सुहाता, किसी को राम राम बोलना यहाँ नहीं सुहाता, हर किसी की दहलीज पे बैठने यहाँ कुत्ता नहीं आता, हर किसी की दहलीज पे यहाँ बैठने कुत्ता नहीं आता, यहाँ आदमी बिन बिजली एक पल सो नहीं सकता है, यहाँ आदमी बिन बिजली एक पल सो नहीं सकता है, और ये शहर मेरे गांव के जैसा हो नहीं सकता है, और ये शहर मेरे गांव के जैसा हो नहीं सकता है, यहाँ इंसान इंसान से जलता है, यहाँ इंसान इंसान से जलता है, एक दूजे के पास बैठने से डरता है, यहाँ हर कोई झुककर बुजुर्गों के पैर नहीं छीता, जाने क्यों आदमी यहाँ घुट घुट कर है जीता, जाने क्यों आदमी यहाँ घुट घुट कर है जीता, तुम्हें दो दिन की मेहमान नवाजी भी बोझ लगती है, तुम्हें दो दिन की मेहमान नवाजी भी बोझ लगती है, गांव में अपनों से मिलने की महफिल भी रोज लगती है, तुम्हारा बेटा एक गिलास पानी देने के लिए कर सौ नखरे जाता है, गांव में पोता बाबा का हुक्का भरने घर दूसरे जाता है।
शुक्रिया कि तुम्हारा बेटा एक गिलास पानी देने के लिए करसौ नखरे जाता है, गांव में पोता बाबा का हुक्का भरने घर दूसरे जाता है, बाप की खून पसीने से कमाई दौलत को सहजादा नशे में मिला देता है, बाप की खून पसीने से कमाई दौलत को सहजादा नशे में मिला देता है, और चटनी से रोटी खाने वाला किसान का बेटा मुक्के में नानी याद दिला देता है। के चटनी से, अब थोड़ा बेदार हो जाना, वो निचोड़ है कविता का इसमें, कि चटनी से रोटी खाने वाला किसान का बेटा मुक्के में नानी याद दिला देता है, ढलती शाम को घाट नदियों पर मौसम सुहाना लगता है, वहाँ से गुजरने वाली हवा से भी अपना दोस्ताना लगता है, गांव की हर बेटी में अपनी बहन नजर आती है, गांव की हर बेटी में अपनी बहन नजर आती है, यहाँ नन्ही सी परी पर भी हैवानियत कहर ढाती है, गांव की हर बेटी में अपनी बहन नजर आती है, यहाँ नन्ही सी परी पर हैवानियत कहर ढाती है, इस शहर में तो लोग मिट्टी का भी व्यापार करते हैं, पशु पंक्षियों का पेट भी हमारे गाँव के जमींदार भरते हैं, पशु पंक्षियों का पेट, इस शहर में तो लोग मिट्टी का भी व्यापार करते हैं, पशु पंक्षियों का पेट भी हमारे गांव के जमींदार भरते हैं, यहां के दिलों में सिर्फ नफरत पनपती है, यहां सड़कों पर आदमियत भटकती है, संस्कारों की खेती तो सिर्फ हमारे गांव में उगाई जाती है, संस्कारों की खेती तो सिर्फ हमारे गांव में उगाई जाती है, देश धर्म सबसे पहले ये बात स्कूल में पढ़ाई जाती है, देश धर्म सबसे पहले बात स्कूल में पढ़ाई जाती है, सरहद पे भी तो हमारे गांव के बेटे खड़े हैं, सरहद पे भी तो हमारे गांव के बेटे खड़े हैं, होकर शहीद वो आज खुद स्वर्ग में पड़े हैं, हिंदू मुस्लिम बेटी की शादी में कन्यादान देता है, मतलब तुमने देखा होगा शाम को जो हिंदू मुस्लिम का मुर्गा लड़ाते हैं टीवी पे, हिंदू मुस्लिम बेटी की शादी में कन्यादान देता है, पड़ोसी की बहन के लिए यहाँ भाई जान देता है, ये अमीरजादे बेशक अपनी कोठियों पर इतराते हैं, मगर वो आज भी बच्चों की छुट्टी मनाने गांव जाते हैं, तुम्हारे शहर में तो अर्थी को कांदा देने में भी हिचकिचाते हैं, और हमारे गांव में छप्पर को उठाने बिन बुलाए आ जाते हैं, जिस रोज तुम्हारा कारखाना ये कोठी हो नीलाम जाएगा, जिस रोज तुम्हारी कोठी ये बंगला हो नीलाम जाएगा, गांव वाला कच्चा घर ही सर छुपाने के काम आएगा, दुनिया का सबसे अनमोल प्यार माँ के आंचल की छांव से निकला है, और इस हिंदुस्तान का जर्रा जर्रा भी तो आखिर हमारे गाँव से निकला है। बहुत शुक्रिया।